हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। गाइस, आज का पीसी बहुत स्पेशल होने वाला है क्योंकि ये वैलोरेंट स्पेशल पीसी बन रहा है। इसमें आप गेमिंग, एडिटिंग सभी कर पाओगे। तो चलिए चेक करते हैं इस पीसी के अंदर हमने क्या क्या यूज़ किया हुआ है। प्रोसेसर में हम यूज़ करने वाले हैं Ryzen 5 5500, जो कि सिस्को 12 थ्रेड के साथ में आता है। इनबिल्ट ग्राफिक्स नहीं रहता है, इसमें ग्राफिक कार्ड रिक्वायर्ड होता है। तो इसके लिए हम लगाने वाला है ASUS की तरफ से आने वाला RX 7600, जो कि 8 GB का ग्राफिक कार्ड रहने वाला है। मदरबोर्ड इसमें हम यूज करेंगे ASUS प्राइम A520M के, जिसमें आपको 2 RAM स्लॉट देखने मिल जाता है, DDR4 सपोर्टेड रहता है। रैम में हम यूज करने वाले हैं EVM 8 GB रैम, जो कि 3200 मेगाहर्ट्ज में आती है, और 512 GB की NVMe इसमें यूज करने वाले हैं। SMPS में हम 650 वाट का 80+ ब्रोंज सर्टिफाइड SMPS यूज करने वाले हैं, और मॉनिटर में MSI की तरफ से आने वाला 25 इंचेस का 144 हर्ट्ज वाला मॉनिटर यूज करने वाले हैं। कैबिनेट में फिंगर की तरफ से आने वाला 4 RGB फैन वाला कैबिनेट रहने वाला है। हम पीसी बिल्ड चालू करते हैं, आप वीडियो में बने रहिए। तो गाइस, पीसी का फाइनल लुक कुछ इस तरह से निकल के आया है। अगर आपको ये पीसी अच्छा लगा है तो आप इसके लिए लाइक कर सकते हो, और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि हम ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस इस चैनल पर लाते रहते हैं पीसी बिल्ड से रिलेटेड। और अगर आपको ऐसे ही पीसी बिल्ड करना है तो आप हमारे स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे और डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पे कॉन्टैक्ट करके आप ऑनलाइन डील भी कर सकते हो। ऑल इंडिया शिपिंग अवेलेबल है, और इंस्टाग्राम पे भी हमारी आईडी है, वहाँ पे भी आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो या मैसेज कर सकते हो। तो जल्दी ही मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के ख्याल रखिए अपना। तब तक के बाय एंड जय हिंद।